हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मोबाइल डॉक्टर अरमान मलिक के चैनल में। तो आज हम बताएं, जो आपका सीपीयू होता है स्क्रैच हो जाता है तो इस तरीके से आप ईबी ग्लू की मदद से, ये मैजिक पैड आता है, इस तरीके से आप इसको लगा के आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। जो स्क्रैच हमारा ग्लू हो जाता है इस तरीके से लगाना है आपको, और यूवी लाइट लगानी है। तो यूवी लाइट थोड़ी बस 30 सेकंड के लिए लगानी है, उसके बाद यूवी लाइट हटानी है। जो एक्स्ट्रा अपना यूवी ग्लू होता है उसको थोड़ा सा इस ब्लेड की मदद से क्लीन कर लेना है, जैसे कि हमारा सीपीयू स्क्रैच ज़्यादा ना हो उस तरीके से। उतने ही बॉल बॉल पे से ये हटाना हुआ है। जो एक्स्ट्रा यूवी ग्लू होता है इस तरीके से आप हटा सकते हो, जैसे कि मैं हटा रहा हूँ। उसके बाद आपका सीपीयू प्रॉपर रिवॉल्व होगा, एकदम ओके कंडीशन में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो, और इस तरह की वीडियो हमारी आती रहेंगी। अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहोगे तो नॉलेजेबल वीडियो देखिए। हमारी प्रॉपर सीपीयू रिवॉल्व हो चुका है।